तो गाइस आपके लिए एक और इन्फॉर्मेशन मैं लेके आया हूँ। ये इन्फॉर्मेशन है जो कि एक नोटिस आया है उससे रिगार्डिंग है। ये नोटिस जो है ये आप जैसे कि देख सकते हैं, शेर कश्मीर इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस के द्वारा उनकी वेबसाइट पे दिया गया है। तो ये काफ़ी एक इम्पोर्टेंट नोटिस है उन लोगों के लिए जिन्होंने कि जूनियर असिस्टेंट पोस्ट के लिए अप्लाई किया था। तो आप जैसे कि इस नोटिस का सब्जेक्ट देख सकते हैं, कंडक्ट ऑफ कंप्यूटर बेस्ड टाइप टेस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ जूनियर असिस्टेंट एडवर्टाइजमेंट वाइड नोटिस नंबर 3 of 2020 dated 26/6/2020 at NIE ELIT रंगीरीत श्रीनगर वेलफेयर 014/2021। तो आपका ये जो टाइपिंग टेस्ट है ये 1 अप्रैल 2021 से स्टार्ट होगा। तो जिन लोगों ने भी जूनियर असिस्टेंट पोस्ट के लिए अप्लाई किया है तो वो कृपा करके इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है www.skims.ac.in पे जाके देखें। वहाँ पे इन्होंने एक पूरी प्रोविजनल लिस्ट प्रोवाइड की है उन स्टूडेंट्स की जिन्होंने अप्लाई किया है। तो वहाँ पे आप जाके अपना शेड्यूल चेक कर सकते हैं कि आपका जो टाइपिंग टेस्ट है वो कब है। और साथ में इन्होंने कैंडिडेट को एडवाइस किया है कि उनको जो सर्टिफिकेट साथ में लेके जाने हैं वो आप देख सकते हैं। जो आपके क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट हैं वो, उसके बाद कंप्यूटर सर्टिफिकेट जो आपका है 6 मंथ्स का वो, और उसके साथ डोमिसाइल सर्टिफिकेट है जो ये सब सर्टिफिकेट आपको वहाँ पे लेके जाने हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं कि इसमें कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो है उसके 20 पॉइंट्स होंगे और जो रिटन टेस्ट होगा उसके 80 पॉइंट्स होंगे। तो आप वहाँ से अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लें, ठीक है। तो और अपना आप जाके टेस्ट जो है दे सकते हैं टाइपिंग का। तो ये ही इसकी डिटेल थी। बाकी आप ये देख सकते हैं कि इसमें टाइपिंग के आपको मिनिमम जो आपकी स्पीड जो है वो 35 वर्ड्स होनी चाहिए और एक्यूरेसी जो है वो 90% से अबव होनी चाहिए, तभी आप इस पर क्वालिफाई कंसीडर किए जाओगे। तो आप ध्यान से इसका नोटिफिकेशन को पढ़ लें और अपना एग्ज़ाम जो है वो उसको टाइपिंग टेस्ट को आप देखें आए। थैंक यू।